नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल हेल्थ एंड हैप्पीनेस में। दोस्तों, एक बार फिर से हाजिर हैं हम लेकर एक नई मेडिसिन की जानकारी। आज के वीडियो में हम आपको मुसिफ्लो टेबलेट की सारी जानकारी देने वाले हैं। इसलिए दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि यदि आप आधी अधूरी जानकारी लेते हैं तो यह आपके लिए खतरनाक साबित हो सकती है। साथ ही दोस्तों, यदि आपको मेरी जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर भी जरूर करें और अपने चैनल हेल्थ एंड हैप्पीनेस को सब्सक्राइब भी जरूर करें। दोस्तों, यह दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। इसमें आपको इसिब्रोफाइलिन और एसिटाइलसिस्टीन। इसिब्रोफाइलिन अतिरिक्त म्यूकोलाइटिक गुणों और ब्रोंकोडायलेटर्स के रूप में आपको काम करती है। यह मांसपेशियों को आराम देने और फेफड़ों के वायु मार्ग को चौड़ा करने का काम करती है। यही स्टाइलसिस्टीन एक म्यूकोलाइटिक एजेंट है जो आपकी खांसी और आपके बलगम को पतला करता है, जो फेफड़ों और श्वास नली और नाक में जमे हुए बलगम को ढीला करके बाहर निकालने का काम करता है। साथ ही दोस्तों, यह म्यूकोपॉलीसेकेराइड फाइबर को तोड़ता है और बलगम को पतला करके बाहर निकालने में आपकी मदद करता है। साथ ही दोस्तों, यदि आपको सूखी खांसी आ रही है या खांसने में बलगम आपको अटक जा रहा है और बाहर निकालने में आपको कठिनाई हो रही है, तो यह टेबलेट आपके लिए बेहद कारगर सिद्ध होती है। साथ ही दोस्तों, यदि आपको सीओपीडी की प्रॉब्लम है, यानी आपको ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज की समस्या है, तो ये टेबलेट आपके लिए बेहद उपयोगी सिद्ध हो सकती है। यदि किसी को सांस लेने की तकलीफ है, खांसी, घबराहट या सांस लेने में सीटी जैसे बजना, सीओपीडी और वातस्फीति यानी सांस की तकलीफ और क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकियल ट्यूब के स्तर की सूजन और फेफड़ों के समूह के तमाम तरह की आपकी बीमारी, सांस से संबंधित सभी तरह की बीमारी के लिए बेहद ही उपयोगी यह टेबलेट आपके लिए होती है। दोस्तों, इस टेबलेट का उपयोग आपको खाने के बाद या बिना खाए भी इसका उपयोग आप कर सकते हैं। यह तो आपकी स्थिति पर निर्भर करता है। यदि आपके पेट में शिकायत है या किसी तरह के स्टमक अपसेट होने की संभावना है, तो आपको खाना खाने के बाद ही इस टेबलेट का उपयोग करना चाहिए। साथ ही यदि आपको किसी तरह की और प्रॉब्लम है, तो आपको डॉक्टर से कंसल्ट अवश्य करना चाहिए। अब आइए दोस्तों, देख लेते हैं कि इस टेबलेट के क्या साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। तो इसमें आपको दस्त, पेट दर्द, जी मिचलाना, उल्टी, बहती नाक, चक्कर आना, पेट में जलन, स्किन में रेसेस आदि समस्या आपको देखने को मिल सकती है। यदि यह प्रॉब्लम आपको अधिक दिखते हैं या ज्यादा आपको समस्या देते हैं, तो आपको अपने डॉक्टर से अवश्य सलाह लेनी चाहिए। जी दोस्तों, एक बात और ध्यान रखें, यदि आपको हिस्टामाइन से एलर्जी है, तो हिस्टामाइन युक्त खाद्य पदार्थ जैसे टमाटर, शराब और अन्य खाद्य पदार्थ जैसे कि आपको बेकरी से संबंधित जितने भी उत्पाद हैं, उनको आपको उपयोग नहीं करना चाहिए। यदि माइग्रेन या सिर दर्द, त्वचा पर रेशेस हो रखे हैं, आपको इचिंग है, रनाइटिस है, इसके अलावा यदि आप शराब का सेवन करते हैं, तो इन सभी से बचाव के लिए आपको यह मुसिफ्लो टेबलेट का उपयोग नहीं करना चाहिए। साथ ही दोस्तों, यदि आपको हार्ट डिजीज या किडनी या लीवर से संबंधित किसी तरह की कोई समस्या है, तो अपने डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही इस मुसिफ्लो टेबलेट का आपको उपयोग करना चाहिए। अब आइए दोस्तों, कुछ खास बातें भी जान लेते हैं जो आपके आहार और जीवन शैली से संबंधित हैं। यदि आपको किसी तरह की आपको फेफड़े से संबंधित बीमारी है, तो आपको केले, शतावरी, संतरे, आलू, एकोवेडा तथा गहरे पत्ते वाले हरे साग सब्जियों का इस्तेमाल करना चाहिए। जैसे कि पोटेशियम से भरपूर खाद्य पदार्थ खाएं, क्योंकि पोटेशियम फेफड़ों के कार्य क्षमता के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण होता है। पोटेशियम की कमी से सांस लेने में समस्या हो सकती है। साथ ही दोस्तों, बलगम को पतला करने के लिए प्रतिदिन पर्याप्त मात्रा में आपको तरल पदार्थों का सेवन करना चाहिए, जिससे कि खांसी के समय आपका बलगम आसानी से निकल सके। ऐसा आहार बनाएं जिससे कि त्वचा के साथ जटिल कार्बोहाइड्रेट जैसे कि दाल, बीन्स, जौ, जई, चोकर, मटर और आलू आदि शामिल हों। कैफीन युक्त पेय जैसे कॉफी, चाय, सोडा, एनर्जी ड्रिंक, रेड बुल का सेवन सीमित मात्रा में करें या बिल्कुल ही ना करें। साथ ही दोस्तों, आपको मांस, मछली या अंडे, पोल्ट्री जैसे प्रोटीन युक्त पदार्थ खाने चाहिए। अपनी स्वास्थ्य से मांसपेशियों को मजबूत और अपनी इम्यून सिस्टम को बढ़ावा देने के लिए नियमित रूप से आपको व्यायाम करने चाहिए। आपको फेफड़ों में हवा अंदर बहने तथा छोड़ने
यानी आपको प्राणायाम जरूर से जरूर करना चाहिए। साथ ही दोस्तों आपको धूम्रपान से बचना चाहिए, क्योंकि यदि आप बीड़ी सिगरेट या किसी तरह का धूम्रपान का सेवन करते हैं तो ये आपकी बीमारी के लिए बेहद ही गंभीर समस्या उत्पन्न कर सकता है। इसलिए दोस्तों इन सभी बातों का आप ध्यान रख करके अपने आप को हेल्दी और स्वस्थ हमेशा के लिए कर सकते हैं। आशा करते हैं दोस्तों आज की यह मेरी जानकारी आपके लिए बेहद लाभप्रद रही होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर भी जरूर करें। साथ ही यदि आपके मन में किसी तरह का कोई प्रश्न है या किसी तरह का कोई डाउट है तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। आपकी यह समस्या का समाधान जल्द से जल्द करने की कोशिश करते हैं। दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए तथा वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया।